हाय वेलकम टू एक्जोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज टीशन और मेरे पास ये 1.5 साल की जर्मन शेफर्ड मेल का वीडियो है फ्रॉम बेंगलोर और ये काफ़ी अच्छे क्वालिटी में है, हैवी क्वालिटी में है। इफ़ anybody required it from the location Bangalore or nearby areas of Bangalore can contact the seller. This one is a very good dog और बहुत अच्छी है, and this one is a very friendly dog and well groomed dog. तो and this one is with double coat तो किसी को चाहिए तो सेलर्स नंबर ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। एंड दिस कैन बी डिलीवर टू एनी अदर लोकेशन आउट ऑफ बेंगलोर। And the asking price for this dog is 25,000 only for Bangalore location.